नमस्कार दोस्तों। आज के वीडियो का टाइटल है छाती में जमा कफ निकालने में मदद करेंगे आपको घरेलू उपाय। जब मौसम में परिवर्तन होता है तो इस दौरान हमारे शरीर को मौसम में परिवर्तन के अनुसार ढलने में थोड़ा समय लगता है। यही कारण है कि लोग मौसम बदलने पर सर्दी जुकाम, बुखार, मौसमी एलर्जी और अन्य मौसमी संक्रमणों की चपेट में बहुत जल्द आ जाते हैं। इनमें सबसे आम है सर्दी खांसी की समस्या, जिसका लोग सबसे ज़्यादा सामना करते हैं। सर्दी खांसी होने पर लोगों को सीने में कफ जमने की समस्या हो जाती है, जिससे लोगों को काफ़ी असहजता और परेशानी का सामना करना पड़ता है। अगर लंबे समय तक सीने में कफ की समस्या बनी रहती है तो इससे सेहत को गंभीर नुकसान हो सकते हैं। इसके कारण शरीर और छाती में सूजन के साथ ही संक्रमण का जोखिम भी बढ़ता है। सीने में जमा कफ को निकालने के लिए तरह तरह की एंटीबायोटिक दवाओं का सहारा लेते हैं, लेकिन फिर भी आराम नहीं मिलता है। अब सवाल यह उठता है कि छाती में जमा कफ को कैसे निकालें? क्या आप जानते हैं सीने में जमा कफ या बलगम को निकालने के लिए कुछ घरेलू उपाय का प्रयोग करने से बहुत लाभ मिल सकता है? जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना। ऐसे कई घरेलू उपाय हैं जिनकी मदद से आप सीने में जमा बलगम को बाहर निकाल सकते हैं। हम आपको छाती में जमा कफ या बलगम को बाहर निकालने के घरेलू उपाय बता रहे हैं। ध्यान से सुनिए। पहला उपाय है गर्म पानी और पुदीने का तेल। अगर आप गर्म पानी में पुदीने की तेल की 2 से 3 बूंद डालकर इससे भाप लेते हैं तो इससे सीने में जमा कफ को निकालने में बहुत मदद मिल सकती है। आप दिन में 2 से 3 बार भाप ले सकते हैं, इससे बहुत आराम मिलेगा। 2. गर्म पानी में नमक डालकर गरारे करें। इससे गले की खराश, सूजन और कफ की समस्या को राहत पाने में मदद मिलती है। यह बलगम को ढीला करने में भी मदद करता है, जिससे कफ को बाहर निकालने में आसानी होती है। तीसरा उपाय है नींबू के रस में शहद मिलाकर पिए। नींबू के रस और शहद का मिश्रण सीने के कफ को निकालने में बहुत ही प्रभावी है। इससे कॉम्बिनेशन को पीने से सिर्फ कफ में ही आराम नहीं मिलता है, बल्कि छाती की सूजन को भी कम करने में मदद मिलती है। इससे गले को भी आराम मिलता है। चौथा उपाय तुलसी और अदरक की चाय पिए। तुलसी और अदरक दोनों ही एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटी बैक्टीरियल और उसी के साथ एंटी फंगल गुणों से भरपूर होते हैं। यह सर्दी, खांसी, जुकाम आदि में तुलसी और अदरक की चाय पीने से बहुत आराम मिलता है। आप चाहे तो दोनों का काढ़ा बनाकर भी पी सकते हैं। इससे कफ आसानी से बाहर निकलता है। और कई सारे लोगों को अदरक की चाय पीना पहले से ही बहुत ज़्यादा पसंद होता है। पांचवा उपाय काली मिर्च और शहद मिलाकर खाएं। सीने में कफ जमा होने की समस्या को काली मिर्च का सेवन बहुत लाभकारी है। अगर आप शहद में काली मिर्च मिलाकर इस मिश्रण का सेवन करते हैं तो यह सर्दी जुकाम, गले की खराश, सूजन और कफ से छुटकारा दिलाने में बेहद फायदेमंद साबित हो सकता है। आप दिन में 2-3 बार 1-2 चम्मच शहद में काली मिर्च मिलाकर इसका सेवन कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये 5 घरेलू उपाय थे जिससे आपको छाती में जमा कफ निकालने में मदद करते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट में बता दीजिए। वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे ही जानकारी भरी वीडियोस आपको मिलते रहे। चलो मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए और खुश रहिए। और जाते जाते याद रखिए, आयुर्वेद ही जीवन है, जीवन ही आयुर्वेद।